जंगल में नदी के किनारे एक छोटा सा खरगोश जख्मी हालत में बैठा था। उसके पांव में कांटा गहरा चुभ गया। तभी एक कुत्ता वहां पहुंचा। उसने नरमी से कांटा निकाला। खरगोश खामोशी से उसकी तरफ देखता रहा। दिन गुजरते गए, जख्म भर गया और वो फिर से दौड़ने लगा। खुशी के मारे कुत्ते के पास आया और उसे गले लगा लिया। ये मंजर इतना दिल छू लेने वाला था। कुत्ता फिर भी रोने लगा, क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।